Namaskar and welcome to our special program COVID-19 Doctors Speak. But before we start the program, there's some breaking news that's coming in. In fact, the Prime Minister is now chairing a meeting of the Council of Ministers, and we can see here these are visuals that we're getting. Prime Minister chairing a meeting via video conference, and also certain key ministers with him. He's chairing this meeting via video conference with the entire Council of Ministers. Our correspondent Sudhakar Das is on the phone line with the details. Sudhakar, the main focus would be on the fight against COVID-19, isn't it? देखिए काफी महत्वपूर्ण है और देखिए ये केंद्रीय मंत्री परिषद की बैठक चल रही है इस वक्त। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, हमको पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगभग हर महीने मंत्री परिषद की बैठक बुलाते हैं। इसका मतलब ये है न सिर्फ कैबिनेट के बल्कि जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो सभी लोग इस बैठक में शामिल होते हैं। लेकिन एक अभूतपूर्व स्थिति है पूरी दुनिया के सामने, देश के सामने भी कोरोना महामारी की चुनौती है। ऐसे में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये बैठक बुलाई गई है और जिसमें सभी जो केंद्र के मंत्री हैं, चाहे राज्य मंत्री हो, कैबिनेट मंत्री हो, स्वतंत्र प्रभार हो, और ये तमाम लोग शामिल हो रहे हैं। और एक तरह से हम तस्वीरों में देख भी पा रहे हैं कि जो स्वास्थ्य सचिव हैं या फिर केंद्रीय गृह सचिव हैं, उनकी तरफ से प्रेजेंटेशन भी दिया गया है। तो पूरी जो कोरोना की स्थिति है सूत्रों के हवाले से, उसके बारे में चर्चा हुई है पूरी बैठक में। एक आगे आने वाले समय में क्या रणनीति हो सकती है, केंद्र सरकार को और किन मुद्दों पर काम करना चाहिए, और प्रधानमंत्री ने अपने तरफ से जो तमाम निर्देश मंत्रियों को दिए हैं, तो साथ ही साथ जो तमाम मंत्री जो लगातार फील्ड में भी संपर्क में हैं, उनका भी जायजा ले रहे हैं, निरीक्षण कर रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं, तो उनका भी फीडबैक उन्होंने लिया। तो बेहद ही महत्वपूर्ण बैठक मार्ग। Thank you very much for those inputs, Sudhakar Das. So the Prime Minister is currently involved in chairing a meeting of the Council of Ministers, and we'll keep you updated. But we are now giving you our special program, which is a program in which you can participate. And in this special one-hour program, which is called COVID-19 Doctors Speak, we put you directly in touch with the doctors and healthcare experts to answer your queries, to clear any doubts about the coronavirus pandemic, which has spread across the world, as we all know. Now, social distancing is the key to fighting this disease, and also the best practices can be figured out and incorporated into our lives with the advice of our experts. Our numbers are on your screen. They will come up right now. Our numbers are 011-233-87031, 011-233-87031, and 011-233-097655. Our lines are open. You can call us, you can ask your questions in English or in Hindi. It can be anything about COVID-19, how to prevent it, how to fight it, how best to make use of the lockdown time that you have at your disposal. Let me introduce you to our guests in the studio. We have Dr. Rohit Sareen, who is the former director of the National Institute of Tuberculosis and Respiratory Diseases, and also a consultant with the principal consultant with the Government of India. We also have Dr. M. Wali, a senior physician with Sir Gangaram Hospital, and Dr. Ghanshyam Pangti is a professor at Department of Medicine at Lady Harding Medical College. So our lines are open, as we said. You can call us in. Let me start by asking Dr. Sareen, tuberculosis and COVID, one can try and relate, they're both quite deadly in a sense. How would you rate COVID, as a disease in terms of, people say that tuberculosis, we are facing a much bigger threat there. Is that real or what? Well, I think both have their own special characteristics. Yes. TB has been with us for decades and maybe centuries. COVID is very recent. And I think the only thing common with them is that both are very serious. Both can lead to death. Because TB has been with us for a long time, the deaths are definitely much more. In the country, roughly about 4 lakh, 4.5 lakh figures are there. Right. People are dying. Whereas COVID being more or less recent, the number of deaths are slightly less, but proportion of people dying because of this disease is much more in terms of the case fatality rates. Right. So that is an issue that we have. Then COVID is more acute in onset, while tuberculosis is more chronic.
that is again something which relates to symptoms. And because I am you see, with the National Institute of TB and Respiratory Diseases, which deals with respiratory symptoms and also with tuberculosis, therefore you see, we are in a way seeing patients who have these common symptoms of cough, fever and breathlessness. So these are the things which are you know, a bit commonality between the two illnesses, and also a difference between these two illnesses. Right. So our first caller, in fact, is on the phone line. Kiran is calling in from Assam. Kiran, please ask your question. I wanted to know whether the treatment procedure, the treatment method is the same everywhere in the world now. Whether it's the same or different countries are adopting different methods. Okay, Dr. Wali, could you take this question? I mean, is treatment differing in different countries of the world? Are we using the best practices? How much? This virus is new to us, and most of the world is depending upon the advisory given by the WHO, that is the World Health Organization. The WHO is getting inputs from the various countries, various scientists, various researchers, और जितना भी पूरे दुनिया में काम हो रहा है कोविड वायरस के ट्रीटमेंट पर, वो मैं आपको शुभकामना देता हूँ। आपने हिंदुस्तान में सबसे पहले इसका ट्रीटमेंट देखा जब हमारे एसएमएस मेडिकल कॉलेज के 2 पेशेंट्स डॉक्टर्स ने ट्रीट करे जो इटली से आए थे और जो ठीक होके गए। तो सबसे पहले इलाज बताने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा, हैंड सैनिटाइजेशन इसका पहला ट्रीटमेंट है, डिस्टेंस दूसरा ट्रीटमेंट है, सोशल आइसोलेशन इसका तीसरा ट्रीटमेंट है। दवाओं का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो हमको डॉक्टर्स पर छोड़ देना चाहिए। हाँ, दवाएं हैं हमारे पास एंटीवायरल दवाएं भी हैं, हमारे पास जो बात हो रही है ट्रम्प साहब के रेफरेंस से वो वाली दवा भी है, हमारे पास और उससे अच्छी दवाएं भी हैं। और अभी मार्क ने जो सवाल पूछा था ट्यूबरकुलोसिस का, शायद इनके मन में एक दूसरा सवाल था कि बीसीजी के टीके के बारे में बात हो रही है। मैं आपको बताऊं, एक साइंटिस्ट है एनी स्पैरो जेनेवा की और गोंजेले एंटुआगा हैं यूएसए में, न्यूयॉर्क में, वो इस पर बहुत काम कर रहे हैं कि क्या वो लोग जिनको टीबी का टीका लगा है वो इससे संक्रमित कम होते हैं। हाँ, ऐसा है। जिन लोगों को मलेरिया की दवा खिलाई गई है, जो मलेरिया बेल्ट में रहे हैं, वर्ल्ड में ऐसा नक्शा है जिसमें हम देखते हैं कि कोविड का संक्रमण कम है, और जिन लोगों को बीसीजी का टीका लगा है उनमें संक्रमण कम है। मैं आपके प्रश्न का यही उत्तर दूंगा कि हमारे देश में इसका पूरा इलाज है, पूरे वेंटिलेटर हैं, पूरे डॉक्टरों की प्रोटेक्शन की पूरी यूनिट है, और पूरा हमारे पास मास्क है, सैनिटाइजर है, किसी चीज़ की कमी नहीं है। कमी है तो वो हमारे संकल्प की, हमारी दृढ़ता की, उसमें हमको आगे आना होगा 100%। We've got our next caller. In fact, Dr. Sareen, you wanted to add to that, but please just go. Just very briefly, because this has been something very recent. The government of India, I'm part of that team which develops, you see, the guidelines for COVID treatment. Because you specifically mentioned treatment, I'd like to say here that we have finalized that in certain cases which are very severe, and in individuals who are suffering from COVID and having high risk, like the elderly or the diabetics or those who are having you know, other comorbid conditions, in these situations the government is presently recommending treatment with a drug called hydroxyquinoline along with azithromycin. Both these two drugs have to be given together. That is the government recommendation, but as Professor Wali has rightly said, that has to be left to the doctors in question. Please do not try using these drugs at your own level. And don't store. Yes, let's get our next caller. Shivani has been waiting on the phone line for some time. Shivani is calling in from Lucknow. Shivani, please ask your question. हाँ सर, ये बताइए कि सर जैसे कि ये कहते हैं कि ह्यूमन बीइंग में ये वायरस रहता है और बहुत 38 घंटे तक रहता है, तो लेकिन अगर हम सर गाय का दूध पीते हैं तो गाय भी तो ह्यूमन बीइंग है, लिविंग बीइंग है, तो उसका दूध अगर हम पिएंगे तो वो वायरस हमारे अंदर तो नहीं आ सकता है? Dr. Pankti, I think she's generally asking about how long the virus remains, and did she ask about cows? Yes. हाँ शिवानी जी, आपने जो क्वेश्चन पूछा है उसमें जैसे कि गाय के दूध में वायरस हो सकता है। यूजुअली ये वायरस अब जो कि मोस्ट लाइकली किसी बैट से या चमगादड़ से जैसे ह्यूमन में आ गया है, अब ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है। अभी तक ये नहीं कह सकते कि ये गाय में भी आ सकता है या नहीं आ सकता, तो बहुत अनलाइकली है।
बट जब गाय का दूध आप तक सर्व होगा, इस बीच में कंटेमिनेशन हो सकता है, तो कंटेमिनेशन हो सकता है, तो फिर भी आप सावधानी रखिए, आप कच्चा दूध न पिए, और जो कि एडवाइजेबल नहीं है कि इवन ट्यूबरकुलोसिस बोविस हो सकती है, आप बॉयल करके पिए, और बॉयल किया हुआ दूध बिल्कुल सेफ है, आप आराम से पी सकते हैं, तो उसके बारे में बिल्कुल चिंता न कीजिए। तो आप दूध लेते हैं, हाथ का हैंड हाइजीन रखना है, बॉयल करना है, आप आराम से पी सकते हैं, उसके लिए आपको कोई परेशानी नहीं होगी। Right, and in fact, you know, there has been a case of a tiger contracting the virus in a zoo in the US. So one needs to know whether, you know, how it actually takes its shape in animals. Yeah, it was. Right. Let's continue with our discussion. Dr. Sareen, you know, you did mention about diabetics and certain other people with underlying conditions. What are the concerns that these people have? I mean, why it's a respiratory illness? How does diabetes have an impact on respiratory illnesses? I mean, this is a general question. Well, I would say that, you see, it is related to your immune status. Any infection for that matter, if it infects a diabetic, the response of a diabetic to that infection is compromised by the context that the individual is a diabetic. So, and the same goes with individuals who are having, you know, other diseases, renal transplant patients and other situations which may lead to a reduced immunity. So, so is the case with this particular virus. It's not that the infectivity of a diabetic with this organism is more. No, that's not the case. The issue here is mortality. Yes. The mortality risk in a diabetic will be higher than in a non-diabetic of the same age and gender. And because of the immune system, but you know, I mean, my question is that it affects the lungs, isn't it? It's a respiratory illness. You know, so diabetes, any people with diabetes who get any kind of respiratory illness have a problem with it? Is that yes, the concern? Yes, that's what I said, that it be any illness, even in cases of say tuberculosis, other pneumonias, it's the same story, that a diabetic is more prone to succumb to that specific illness compared to a non-diabetic. So, and that is essentially in relation to the body's ability to fight that disease organism. Dr. Bali, how would you look at, you know, we have now the number of cases that seem to be increasing in our country is increasing, is doubling every 4.1 days. Yeah. This is, of course, largely because of one cluster incident. But, you know, I mean, if one has to contain this over a period of time, we have a lockdown only for 10 more days. How does one, you know, people are concerned about the state of the lockdown, you know, how long can we continue living like this? This is an issue. Mark, this is unprecedented condition with a very peculiar virus, peculiar circumstances which the whole world is facing, not only India and its population. Oh, we know it's that. a very pathetic scene. People are rightly concerned, they are genuinely concerned, especially the poor, those who their bread and butter depends on the daily work. They are very concerned, and I am also very concerned about them, the labor class, the poor class who have no shelter. So government is doing great job. उनको हमने शेल्टर दिया है, उनको खाना दिया है, गुरुद्वारों से खाना आ रहा है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन से खाना आ रहा है उनका, और उनका यही कंसर्न है कि ये हमको इससे आज़ादी कब मिलेगी, इस बनवास से आज़ादी कब मिलेगी, लक्ष्मण रेखा से हम कब बाहर आएंगे। अभी तक की जो हमको एडवाइस दी जा रही है, हमको समझाया जा रहा है, और हमको इस बात के लिए प्रधानमंत्री जी ने हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट की है। कल इतना बड़ा देश ने दीपक का कैंपेन देखा, दिया जलाया, हमने ये इसी बात का है कि हम अपनी सॉलिडारिटी को, अपनी जो हमारे अंदर की स्वेच्छा है, हमारे अंदर की लड़ने की एक स्पिरिट है, इसको हम बरकरार रखें, इसको ना छोड़ें और डिप्रेशन में ना जाएं। कोविड की वजह से हम ये ना सोचें कि हम बिल्कुल निहत्ते हो गए, हमको एक बहुत बड़ी समस्या ने घेर लिया है। हर समस्या का हल है, और सबसे बड़ा इसका हल, जैसे कि आपने कहा, अंदर रहने में है घर के। We have a caller, Deepak Datta is calling in from Jammu. Deepak, अपना सवाल पूछिए। जी नमस्कार जी। सबसे पहले मीडिया और डॉक्टर्स को बार-बार नमन है हमारा। थैंक यू। मेरा सवाल ये है सर कि जो हमारी की जलवायु जैसे हर 2 दिन बाद चेंज होती रहती है, बारिश आ रही है, तो कोरोना वायरस उसके लिए मतलब
कोरोना वायरस ज्यादा फैलने के चांसेस हैं इस मौसम में। दूसरी बात, इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए, जैसे कि मौसम कहा जाता है कि कोरोना से अगर बचना है तो आप इम्यूनिटी लेवल अच्छा होना चाहिए। तो इम्यूनिटी लेवल बढ़ाने के लिए अपन लोगों को क्या करना है, स्पेशली जो पेशेंट्स हैं जो। और तीसरी बात, क्या जो घर में भी लोग जब इकट्ठे बैठे हैं तो क्या कोरोना वायरस बढ़ने के चांस हैं? प्लीज सर इसके बारे में बताइए। Okay, Thank you so much. Dr. Pangthi talked about immunity, about whether the coronavirus can spread within the household itself. These are some of the concerns that he has raised. And rains. And rains as well, whether it spreads in the rains. Yeah. Is it raining in Jammu? Barish. No, it was raining a couple of days Even, back even in in Delhi, Yes. we had Yeah. some showers. बिल्कुल, अगर आप बारिश की बात करें, आजकल मौसम अचानक से चेंज हो रहा है। इस चेंज मौसम में परेशानी है कि अदर इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेसेस जैसे कि सर्दी जुकाम ये बढ़ जाते हैं। तो इसमें आपको कोरोना के जैसे लक्षण कह सकते हैं कि सोर थ्रोट ये सब ज़्यादा हो जाते हैं। तो बहुत सारे लोगों को थोड़ी सी डर लगता है कि क्या मुझे हो गया है या नहीं हो गया है। तो एट प्रेजेंट अगर मैं कहूँ कि जो हमारे टेस्ट आ रहे हैं, हमारे पास सिर्फ 4000 पॉजिटिव पेशेंट्स हैं कोविड के, और 100 मोर्टेलिटी हुई है हमारे यहाँ पर। तो अभी इतना स्प्रेड नहीं हुआ है। दिल्ली में 100 से 400 से 450 पेशेंट है। तो अभी हमारे मोदी जी ने भी एक आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया है। उसमें भी आप देख सकते हैं कि आपके इलाके में कितने पॉजिटिव पेशेंट हैं, वो आपको बता सकता है। दे गिव यू अ ग्रीन सिग्नल और अ ऑरेंज और अ रेड सिग्नल दैट यू आर सेफ और योर एरिया इज सेफ। तो ये सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी का एडवांस हो रही है। तो लेकिन अगर आप घर में ग्रुप में रह रहे हैं, जो कि इंडियन सेटिंग में आपके पास सारी जॉइंट फैमिली होती है, बट अगर एक को भी कोरोना नहीं है तो बाकी लोगों को चाहे बारिश हो जाए या बर्फ़ गिर जाए उससे कोरोना नहीं होगा। आप साथ में रह सकते हैं। बट जो बाहर जाता है उससे कोरोना फैमिली में आ सकता है। तो आपको सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है। आपको आने और जाने वक्त हैंड हाइजीन पूरा लेना है। सिर्फ बारिश से इन्फेक्शन बढ़ेगा ये बिल्कुल भी प्रूवन नहीं है, न तो ये हो सकता है। बट ओवरऑल आपको अपने घर के लोगों में तो आप रह सकते हैं, बट पड़ोसियों से भी जितना कम मिले सोशल डिस्टेंसिंग रखे, वो सबसे योग्य होगा। Dr. Sareen, there is a question that has come in also from on email, and it said that what do we do with children at this point in time? There are a lot of children at home, and they are easily distracted. They could cause concern. That's one of the questions. I mean, I don't know. It's probably a question that goes across the country, and parents really want to know how to best handle this situation. Well, you see, children are always special, whether Yes. it is a family we are talking of or whether it is the country at large. Fortunately, one thing is very clear, that the mortality in children who may contact this particular infection is very low. That is something which has been observed. Most of the deaths which have taken place in the elderly. So that's a saving clause for the children. However, with children, the issue again is how to occupy them. When we Yes. say a lockdown, I mean, a child is going to be at home continuously. So we may have to take advantage of certain technologies at hand. They are at an advantage that, okay, the computer facility is there. Some of these schools are giving online teachings also. Lectures are happening in colleges also. So to occupy them, I think that is of primary concern, so that they really don't go out and break the lockdown. And I would say that is really a thing which has to be handled, but each family handles it at their own level. Right. And goes about occupying them in different activities. Okay. In their own way. Right. I would also like to take this opportunity to address about this lockdown also. Okay. You see, we have another caller online, so if you could yeah. be a little quick, sir. Yeah. So on this lockdown, I think the essence of a lockdown is not just to reduce transmission. The essence of a lockdown is, in addition to reducing transmission, is to also give the health system the time That's it right. requires to prepare itself Fortify itself. for Yes. the future, which we know that in any disease it's going to take its own shape. We have seen Okay. it not only in India but in other countries also, that
the rate at which this particular infection and mortality and all that, it is going to rise. I mean, we are taking all steps, but it is rising. So to make the health system prepared to tackle that, that is also one of the the reasons why we for have the lockdown. In fact, our next caller is Padma joining us from Delhi. Padma, could you ask your question, please? Good afternoon, Mark. I would Good like afternoon. to ask the doctors, what should a COVID patient do if the person is in quarantine at home? So what are the precautions, what are the steps that the person should take, Well, take care of his own health? Quarantine at home precautions. First precaution you are already taking, you are at home, as sir said just now. You have understood why he was talking of what are the logics beyond keeping you at home. The second precaution is at home, the most pricey commodity is your elders. तो एल्डर्स जो हमारे घर में है वो उनको एक फूल की तरह रखना है, वो बहुत ही नाजुक कम्युनिटी है, उनके पास बार बार छोटे बच्चों को नहीं जाने देना है, सिर्फ वही लोग जाएं उनके पास जो उनको खाना देना है, टॉयलेट कराना है, उनको कपड़े चेंज कराना है, डेडिकेटेड होने चाहिए वो लोग, और बार बार जाएंगे तो उनको चांसेस ऑफ इन्फेक्शन बढ़ जाएंगे. हमारे एल्डरली ज़्यादातर ये तो ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं, हार्ट के होते हैं, डायबिटीज़ का जैसे अभी डॉक्टर साहब ने बताया, सरीन साहब ने, वो होते हैं, या उनके अंदर खुद फ्रेल होते हैं, वो वीक होते हैं, सो उनकी इम्यून सिस्टम वीक होता है. और अगर कोई भी कैरी कर रहा है वायरस घर में और हेल्दी है और घर में है, क्वारंटीन भी ऑब्जर्व कर रहा है, सेल्फ लॉकडाउन भी ऑब्जर्व कर रहा है, तो उसको स्पेशल डिस्टेंसिंग करनी चाहिए. एल्डरली से बहुत ख़ास है. और दूसरे अभी बच्चों के लिए सर बता रहे थे, शुरू में हेल्थ मिनिस्ट्री ने बच्चों के लिए एक ऐप बनाया था खेलने के लिए घर में, वो अभी भी है ऑनलाइन अवेलेबल फॉर चिल्ड्रन टू ऑक्यूपाई देम. स्कूल्स ने बहुत सा होमवर्क दे दिया है, जो स्कूल्स अच्छे हैं उन्होंने सब ने बच्चों को ऑनलाइन होमवर्क दे दिया है, तो माओ को और अब फादर्स कैन ऑल्सो इंटरेक्ट, उन सबको बैठ के बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए. मैं देख रहा हूँ पोल्यूशन कम हो गया है, बच्चे घर में हैं. आज नदियों का भी दिखाया, आपको ये जानकर खुशी होगी कि दिल्ली की यमुना बहुत क्लीन हो रही है, इंडस्ट्रियल वेस्ट उसमें नहीं जा रहा है. तो ये कोविड हमको कुछ चीज़ें सिखा रहा है, उसमें से घर में रहना भी ये सिखा रहा है. तो घर में रहकर अनुशासन से रहें, बग़ैर ज़रूरत घर से बाहर न जाएं. और आपने जो बहुत अच्छी बात पूछी उसको मैं बता देता हूँ एक शेर के माध्यम से. वो मेरे घर नहीं आता, मैं उसके घर नहीं जाता, मगर इन एहतियातों से ताल्लुक़ मर नहीं जाता. स्टे एट होम बट कीप इमोशनली बॉन्डेड. दिस इज़ व्हाट प्राइम मिनिस्टर हैज़ सेड कि हमको सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, इमोशनल डिस्टेंसिंग नहीं करनी है. Right. Dr. Pangti, this is a respiratory illness, so it affects the lungs, and if one keeps steam inhaling, things like that, for just before you get the illness, does that in any way protect you from, if you keep your lungs, keep deep breathing deeply, is this in any way some way of protecting yourself from the virus? यस मिस्टर मार्क, जैसे कि डॉक्टर अली ने अभी बताया आपको कि क्वारंटीन में आपको अलग रहना है, एल्डर्स को सेपरेट करना है. जहाँ तक अभी तक, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा मरीज़ नहीं है, तो इस समय तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हेल्थ मिनिस्ट्री जितने भी कोविड पॉजिटिव प्रूवन पॉजिटिव पेशेंट है उनको आइसोलेशन में रख रही है. दे आर आइदर एडमिटेड इन सम हॉस्पिटल और सम अदर सेंटर. तो हमारे पास जितने भी 4000 पॉजिटिव पेशेंट है, दे आर ऑल आइसोलेटेड इन अ हॉस्पिटल और अदर सेटिंग, नॉट एट होम. होम में वो लोग हैं जो कि उन पॉजिटिव के कॉन्टेक्ट्स में हैं या उनकी ट्रैवल हिस्ट्री है, दे आर नॉट प्रूवन. तो घर में आप रहें तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको कोई सिम्टम्स तो नहीं आ गए हैं, आपको तेज बुखार तो नहीं आ रहा है, आपको ब्रेथलेसनेस तो शुरू नहीं हो गई या सोर थ्रोट आ गया है, तो आपको गवर्नमेंट एजेंसी को कॉल करना है. यू कैन कॉल IDSP और इंटीग्रेटेड डिजीज सर्विलेंस प्रोग्राम पीपल. दे विल पिक यू अप एंड आपका दोबारा टेस्ट होगा. अगर आपको पॉजिटिव आता है तो फिर आपको भी आइसोलेट कर दिया जाएगा. तब तक आपको अपने घर में होम क्वारंटीन रखना है. रिगार्डिंग आपका सवाल जो कि बहुत ही जेन्युइन है, एरोसोल फॉर्मेशन जो कि आप भाप लेते हैं उससे एरोसोल फॉर्म होता है. इस समय सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स की हो रही है कि ये पेशेंट जो कि ये बहुत खतरनाक बीमारी नहीं है, ये गंभीर बीमारी नहीं है, ये बीमारी बहुत कंटेजियस है, बहुत तेज़ी से फैल जाती है. अगर आप 1 मीटर से कम में किसी के साथ हैं, आप किसी क्लोज एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, जैसे कि हमारा ICU होता है या कोई हॉस्पिटल में जहाँ 20 मरीज़ को हम एक साथ देख रहे हैं, ये इतना कंटेजियस है कि उस हेल्थ केयर वर्कर को स्प्रेड कर सकता है. तो उस जगह पर एरोसोल फॉर्मेशन एक प्रॉब्लम हो जाती है. जैसे किसी को COPD और
अस्थमा और अब हमारे यहाँ क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की बीमारी कहते हैं, उसमें भाप देनी पड़ती है हमें नेबुलाइजेशन। अगर हम भाप देंगे और उसको कोविड पॉजिटिव है तो उस भाप में वो एरोसोल्स बन जाएंगे और वो आसपास के 1-2 मीटर के एरिया में कहा जाता है कि वो एरोसोल इन्फेक्टिव हो सकते हैं। तो इस तरह के एनवायरनमेंट में जब आप स्टीम दे रहे हैं लेकिन कोविड पॉजिटिव में, अगर आपको कोविड नहीं है, आपको सर्दी जुकाम सिंपल वाला इन्फ्लुएंजा वाला है तो वो स्प्रेड नहीं करता, जबकि ये कोविड फैल सकता है। तो इस जगह पर अगर हम आईसीयू की बात करें, हेल्थ केयर वर्कर्स की बात करें, तो हमें नेगेटिव प्रेशर वाले चैम्बर्स चाहिए आईसीयू में, जहाँ की हवा को उस रूम से जितनी जल्दी हो बाहर किया जा सके। अगर ये नहीं है तो हम कुछ ही मे बी डेजर्ट कूलर ऐसी कोई व्यवस्था कर सकते हैं, खिड़कियाँ खोल सकते हैं जिससे कि हवा तेज़ी से बाहर हो और बेटर वेंटिलेशन हो। इससे एरोसोल फॉर्मेशन कम होगा और इससे इन्फेक्शन कम होगा। बट सिंपल नेबुलाइजेशन और भाप लेने से बाकी पेशेंट में प्रॉब्लम नहीं होगी, बट कोविड पेशेंट में हम लोग अवॉइड करते हैं और लो ऑक्सीजन फ्लो देते हैं, अप टू 4 से 5 लीटर पर मिनट वो दे सकते हैं, बट तेज़ नहीं देना है। और देना है तो आपको पूरे प्रोटेक्टिव गियर्स पहनने हैं, आपको N95 मास्क पहनना है, ये सब लेकिन हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए है, ये आम जनता के लिए बिल्कुल नहीं है। आम जनता के लिए जैसे कि सरकार की अभी नई गाइडलाइंस आई है कि आप लोग सिंपल मास्क पहन सकते हैं, क्योंकि धीरे धीरे कोविड हमारे पब्लिक प्लेसेस में आ गया है। तो हम ये कहना चाहेंगे कि मास्क पहनना फ़ायदेमंद रहेगा। जैसे डॉक्टर सरीन ने बोला है, अब तो ये भी कहा जा रहा है कि मास्क से मे बी टीबी भी कम हो जाए टाइम के साथ, क्योंकि अब मास्क से आप टीबी भी कम फैलाएंगे। तो वो मास्क ज़रूरी नहीं कि डिस्पोजेबल हो, आप कपड़े का मास्क यूज़ कर सकते हैं। 3-4 मास्क रखिए, क्योंकि 5-6 घंटे में वो गीला हो जाता है या उससे फिर फ़ायदा नहीं होगा। आप मास्क को अच्छी तरह धो के रखिए, एवरी 5 to 6 आवर्स आप मास्क चेंज करिए। अब ये मेरे जब अब की ये गाइडलाइन में ये आया है कि अगर आप पब्लिक प्लेसेस में जा रहे हैं तो एवरीवन शुड वियर मास्क, and it can be a cotton mask or any hanky or other things also. So mask is now almost should be a universal thing in India also. Dr. Sareen, an important point is about healthcare workers. Now, we can't afford to allow any of them to get infected. And do we have, the kind of protective gear that's required? Because, initially perhaps we may not have had it. Now that it's being developed, you talked about being prepared, giving us time. And there have been some cases, where doctors have got infected. We can't have, a sudden case where, all our healthcare workers, nurses, doctors all suddenly getting infected. What's going to happen then? Who's going to be the front line of defense in that case? You see, that's all the more reason that, we should have a system wherein requirement for hospitalization should be minimum. Right. Because the healthcare provider will be in probably the most close contact with the patient, whether it is to clinically examine the patient, whether it is to give medication to the patient, or whether it is to do even critical care management. It is the healthcare provider who will be very close. And you have rightly said, we cannot lose our healthcare providers. That's one component of that is, yes, you need to have certain protective gears. Most institutions have got particular quantity of such protective gears, but is it enough? Well, it's very difficult to say right now. The number of patients is limited, and we may feel very comfortable that yes, today I have these many masks, I have these many total protective gears, but whether tomorrow when we have more number of patients, the same will suffice, I cannot say at this particular time. We're getting calls coming in. So we have Ashok now on the phone line from Jaipur, and we also had a call from Prayagraj from Mr. Moria. I hope he's still on the line, but we'll take Ashok first from Jaipur. Ashok, can you ask your question, please? अपना सवाल पूछिए कृपया. अशोक जी. हेलो जी पूछिए. हेलो सर. पूछिए. हेलो. हाँ जी पूछिए, आपका सवाल पूछिए, अपना सवाल पूछिए. हेलो सर, हम जयपुर से बोल रहे हैं और हम आप टीवी की आवाज कम कीजिए. आवाज कम कीजिए. हेलो जी. हेलो सर, आप सवाल हाँ जी पूछिए. सवाल पूछिए. हेलो सर, हम जयपुर से बोल रहे हैं और हम किसान परिवार से बिलोंग करते हैं. जी. हेलो जी बोलिए बोलिए. हेलो सर, हम किसान परिवार से बिलोंग करते हैं और हम खेतों में काम करते हैं, तो हम क्या सावधानी रखें इसके लिए? खेतों में काम कर रहे हैं आप लोग, किसान हैं, बहुत अच्छी बात है. आप हमारे लिए गेहूं उगा रहे हैं, गन्ना उगा रहे हैं,
लोग आ रहे हैं, आपको मैं पहले तो सलाम करता हूँ, नमन करता हूँ। आप अपना काम करते रहिए और हाइजीन का ख्याल रखिए। अभी लकीली हमारे ऊपर इतना बड़ा इसका हमला नहीं हुआ है, गांव-गांव में ये नहीं फैला है। आप जयपुर के अगर आसपास हैं, जयपुर में है, तो इसमें आपको वही सावधानी करनी है कि एक तो बग़ैर ज़रूरत घर से नहीं निकलना है, लेकिन आपका जो काम है वो अन्न का उपलब्ध कराना है, इसलिए आपको जाना है। तो आप जो कपड़े खेत में पहन के जा रहे हैं उनको घर आकर उतार दीजिए, घर के बाहर से सैनिटाइजेशन शुरू कर दीजिए। खेत में जाने में ख़तरा नहीं है, वापस आने में जब आप घर आ रहे हैं उस समय एहतियात बहुत ज़रूरी है। अपने हाथ को धो लें सबसे पहले, कपड़े फ़ौरन बाहर के हिस्से में मकान के चेंज कर लें और बेडरूम में न जाएं उन कपड़ों से, और खाना न खाएं। पहले हाइजीन पे ध्यान दें, अगर नहा सकें तो नहा लें। मेरे हिसाब से खेत में जाने में ख़तरा नहीं है, वापस आने में हाइजीनिक जो भी मेजर्स हम बता रहे हैं, जो भी तरीक़े बता रहे हैं, उसका हम उपयोग करें तो बहुत कामयाब होंगे आप। और आप अपना काम करते रहिए, देश को अन्न देते रहिए। हम लोगों के लिए आप बहुत बड़ी काम कर रहे हैं, उसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। देवराज मौर्य साहब, आप भी अपना सवाल पूछिए। आप प्रयागराज से बोल रहे हैं, कृपया सवाल पूछिए। हाँ, नमस्ते सर जी। सर, ये गले में कफ जैसा हमेशा जमा रहता है, जिससे श्वास लेने में थोड़ा तकलीफ होती है, और मेरा शरीर भी गर्म हमेशा रहता है। और मैंने डॉक्टर के पास चेक कराया था तो उन्होंने बोला कि दमा का प्रॉब्लम है, क्योंकि मुझे डस्ट से इन्फेक्शन होता है और मौसम चेंज होता है तो सर्दी हो जाती है, तो उन्होंने बोला दमा का प्रॉब्लम है। पर सर, मैं 2-3 तारीख में ट्रेन से सफर किया था, प्रयागराज टू दुर्ग गया था। ओके। तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं सर? डॉक्टर पंक्ति, व्हाट डू यू थिंक? या अगर आपने जैसे कि खुद ही बताया देशराज जी कि आप डॉक्टर के पास गए थे, और अगर आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम यूजली यंग एज में शुरू हो जाती है, तो मोस्ट लाइकली आपको बीच बीच में इस तरह के थोड़ा सा सांस फूलने और इस तरह की थोड़ा गले की एलर्जी की परेशानी पहले भी रहती होगी। तो आपको असेस कर लिया गया है, बट फिर भी अगर आपको लगे कि इस बार कुछ अलग हो रहा है, खासकर ट्रैवल के बाद, यूजली इस डिजीज़ में इंक्यूबेशन पीरियड 5 से 7 दिन के अराउंड है। तो आपको लगता है कि आपने ट्रैवल लगभग पिछले हफ्ते किया था और इस हफ्ते आपको बुखार जो कि थोड़ा ज़्यादा है, आपको सांस फूलने की तकलीफ़ लग रही है, और आपको गले में थोड़ी सी ब्रीदिंग प्रॉब्लम भी हो रही है, तो आप टेस्ट करा सकते हैं। आप नज़दीकी टेस्ट सेंटर में जा सकते हैं, बट आपको रीअसेस किया जाएगा वहाँ पर, और अब टेस्ट करके आपको कोविड के लिए कर सकते हैं, क्योंकि आपने काफ़ी भीड़ वाले ट्रैवल किया होगा। अदरवाइज़ अगर डॉक्टर ने देखा हुआ है, वो कहता है कि ज़रूरत नहीं है, उन्होंने फीवर नोट किया है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट फिर भी आप थोड़ा होम आइसोलेशन रखें तो बेटर रहेगा। आप मास्क का प्रयोग करें अपने लिए एवं परिवार के लिए, और जब भी आपको लगे कि ब्रीदिंग प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, आप अपने इन्हेलर MDI और मीटर डोज इन्हेलर जो आप लेते होंगे वो रेगुलर लीजिए। लेकिन अगर आपको लगता है ज़्यादा तकलीफ़ है तो आप दोबारा इमरजेंसी जाइए। वहाँ पर एक टेस्ट होता है SpO2 और सैचुरेशन प्रोब होता है, जो कि उंगली में लगाया जाता है। अगर आपका सैचुरेशन कम है, खासकर 93% से भी कम है, यूजली ये 90 to 100% होता है, 93 से कम है तो डॉक्टर आपको ज़रूर वहाँ में भी एडमिट कर लें या रात में रखें, और अगर टेस्ट की ज़रूरत है तो प्रयागराज में भी वो सुविधा होगी और वो करा लेना चाहिए। Right, our next caller is Horan calling in from Assam. Horan, ask your question, please. ट्रीटमेंट या इलाज अभी भी है, या वो इलाज से जो है फायदा हो रहा है? Dr. Sareen, would you like to answer that? Is the treatment, I mean, I think it's a question about treatment really, but you know, I mean, it's a question that I've also in my mind. You know, I mean, if a person gets this illness, there's a period of time in which the illness goes away itself, isn't it? So you have to survive that length of time, isn't it? Exactly. Whether you are, I mean, you have it in a severe condition or not, you will get well if you survive that period of time. That's basically what it is. देखिए, ऐसा है कि अगर किसी को ये इन्फेक्शन होती है तो अधिकतर का मतलब ये है कि भाई आंकड़े बताते हैं कि 80% तक जो पेशेंट्स हैं इस बीमारी के, उनको माइल्ड बीमारी होती है और वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं कुछ समय बाद। कुछ तो जो माइल्ड है 5-7 दिन में हो जाती है, और फिर
15% ऐसे हैं जिनको मॉडरेट बीमारी रहती है, थोड़े से सिम्टम्स उनके ज़्यादा होते हैं, जैसे अभी ये SpO2 की बात हुई या ब्रीदिंग उनकी थोड़ी सी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। तो ऐसे मरीज़ों को डॉक्टरों की सलाह भी लेनी चाहिए, हो सकता है अस्पताल में भी भर्ती किया जाए और हो सकता है ऑक्सीजन की आवश्यकता रहे। और कुछ मरीज़ ऐसे होते हैं जो कि बहुत सीरियस होते हैं और उनको क्रिटिकल केयर मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। तो ऐसे मरीज़ों लगभग 5-1% होते हैं जिनको क्रिटिकल केयर मैनेजमेंट है, और उसके अंदर तो ये है कि भाई फिर पूरी तरह से ही मैनेज करना पड़ता है, चाहे उसको वेंटिलेटर पे डालना पड़े, चाहे उसको हाई फ्लो ऑक्सीजन डालनी पड़े, चाहे मतलब जो कुछ भी करना पड़े उसकी गाइडलाइंस बनी हुई हैं। तो जो डॉक्टर हैं वो उस गाइडलाइन के अंतर्गत ही उस पेशेंट को मैनेज करते हैं, परंतु अधिकतर लोग जो हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। मेन चीज़ ये है कि जैसे हमारे कोलीग ने बताया कि भाई ये बीमारी जो है संक्रामक है, ये स्प्रेड करती है, एक दूसरे से बहुत जल्दी फैलती है। तो आपको ये देखना है कि भाई आपके परिवार में आपके साथ जो लोग रहते हैं उनमें ये इन्फेक्शन ना फैले। आपका जो ये लॉकडाउन वगैरह भी है, जो ये सोशल डिस्टेंसिंग की बात हो रही है, वो भी इसीलिए है ताकि ये इसकी जो स्प्रेड है, ट्रांसमिशन है, उसका रिस्क कम हो जाए। तो एफर्ट जो होता है मैनेजमेंट का वो यही रहता है कि भाई ट्रांसमिशन हम कम से कम हो, और जिस मरीज को जो भी सिम्टम है उस सिम्टम को तब तक के लिए ठीक किया जाए, दवाइयों के द्वारा ठीक किया जाए जब तक वो वायरस उसके शरीर से चले नहीं जाता। अल्टीमेटली वायरस बिना दवाई के भी चले जाता है। वो ये नहीं कि सभी को दवाई की ज़रूरत है, सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, और वो समय निकालने की बात है कि भाई जो भी मरीज़ है वो उतनी देर तक जीवित रह पाए, चाहे उसको सीवियर बीमारी हो, और हम जो हमारे वेंटिलेटर। कितनी देर तक का मतलब क्या है सर? हाउ लॉन्ग इज दैट? इज इट 10 days, 14 days? देखिए जैसे मैंने बताया कि अगर तो वो माइल्ड इलनेस है तो वो हफ्ते में ठीक हो जाएगी, और मैक्सिमम ये 5 से 6 हफ्ते भी हो जाती है। तो मतलब ये है कि भाई ये बीमारी जब एक बार सीवियर रूप धारण कर लेती है और जिसको वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है, तो हो सकता है कि ये दवाई इसको एक्सटेंडेड देनी पड़ती है, जिसके अंदर कुछ एंटीबायोटिक्स भी हैं, कुछ जैसे मैंने पहले बताया कि भी बाकी कोरोना के अगेंस्ट भी कुछ दवाइयाँ चल रही हैं, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन है, एजिथ्रोमाइसिन है, ये दवाइयाँ भी चल रही हैं। और इनसे अधिकतर लोग यही है कि भाई बच पाएंगे अगर उनको बाकी रिस्क फैक्टर्स ना हो। जो अगर किसी को कोई और एडिशनल रिस्क फैक्टर है, जैसे कि उम्र है उसकी ज़्यादा है, या और डायबिटीज़ है या कार्डियक डिजीज़ है जिसकी वजह से भी वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, तो ऐसे ग्रुप में मोर्टेलिटी ज़्यादा है, तो एहतियात और भी लेनी पड़ेगी। Let's take our next caller. Noreen is calling in from Lucknow. Noreen, please ask your question. हेलो सर, जी। एक्चुअली मेरे सर हैं वो प्रेग्नेंट है, उनका डिलीवरी होने वाला, तो अब मुझे जाना पड़ेगा उनकी के लिए ध्यान रखने के लिए, और मुझे बहुत डर लग रहा है कि बाहर जाऊँ तो मुझे वायरस मतलब हो जाए, तो मैं क्या प्रिकॉशन जिससे मैं आके भी सकूँ। और Noreen, the level of your, I think there's a problem with the volume up. Could you just speak, maybe a little more softly or clearly into I the... can Right. मैं आप लोगों को मेरी प्रॉपर डिलीवरी है और उनकी डिलीवरी जी उनकी डिलीवरी होने वाली है, तो मैं बाहर जाना हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, तो मैं क्या प्रिकॉशन ली जिससे मतलब इस बात तक हेल्प कर। हाँ, देखिए प्रेगनेंसी के बारे में आपका सवाल है, बहुत अच्छा आपने किया इसको, यू हैव ब्रॉट इट इन, वी हैव नॉट डिस्कस्ड प्रेग्नेंट लेडीज। इन फैक्ट इन द मॉर्निंग आई सॉ इन न्यूज़ दैट बोरिस जॉनसन्स गर्लफ्रेंड दे कॉल इट एज, वो भी प्रेग्नेंट है और शी इज फाउंड इन्फेक्टेड। So what is happening? You see, pregnancy is also, we classify as decreased immunity condition. We would not call it technically immunocompromised, because you are brave people, you bear the child. You have at a greater risk to
you are having a greater risk to contract the virus because of various physiological changes during the pregnancy. So, the regular precautions of hygiene, isolation and staying at home do not apply. Staying at home do not apply. You have asked this. When you have to go for delivery, choose a good hospital and choose a good doctor. तो जब आप अच्छे डॉक्टर के पास अच्छे हॉस्पिटल में जाएंगे तो आपको सारी वो सुविधाएं और प्रिकॉशन मिलेंगी और खुशकिस्मती से आप कोविड हॉस्पिटल वाले मरीजों के साथ नहीं जा रही हैं। आप एक प्रेग्नेंट मदर हैं और आप हॉस्पिटल में जा रहे हैं, वहाँ आपको कोविड वाले पेशेंट्स के साथ नहीं रहना पड़ेगा। तो आपको एक साफ क्लाइमेट और एटमॉस्फेयर हॉस्पिटल सराउंडिंग्स मिलेंगी, उसमें आपकी डिलीवरी बहुत आसानी से होगी। आपको जो प्रेगनेंसी के पहले के सब टेटनस वगैरह के टीके हैं जो थर्ड ट्राइमेस्टर में लगते हैं वो सब लग चुके होंगे, अगर नहीं लगे हैं तो डॉक्टर लगाएंगे। इसके अलावा और इसके अलावा कोई भी प्रिकॉशन की ज़रूरत नहीं है। आप जाइए, अच्छे हॉस्पिटल में जाइए, डिलीवर कराइए। और अभी हमने बॉम्बे में देखा, माँ और बेटे को इन्फेक्शन हुआ और वो बहुत ही जल्दी ठीक हो गए कस्तूरबा हॉस्पिटल में। तो आप बिल्कुल रिस्क पर नहीं हैं। कीप कॉन्फिडेंस हाई। अगर आप कॉन्फिडेंस लेवल हाई रखेंगे तो आपकी लेबर यानी डिलीवरी भी आसान होगी और आपको खतरा कम होगा। साइकोलॉजिकली यू शुड बी वेरी अपबीट, keep your morale high and leave it to the nature. You are doing great job. Pregnancy is a great thing in the life of a lady and we cannot go through that. You can go through that, and that is why mothers are great. You are going to do a great job. I wish you best of luck. Right, and let's take our next caller on that note. We have Dr. Kanoria who is calling in from Delhi. Dr. Kanoria is what I was told. Please ask your question. Hello, good evening, panel of doctors, specialists. Yes, please ask your question. This is a question regarding practice of general practitioners. We see all sorts of patients, normal flu, maybe sometime may encounter patients of COVID, and at times the proximity is so that it is very difficult to keep maintain a safe distance. Social distancing नहीं हो पाता है sir. जी. And how to protect ourselves? Area is small. All sorts of patients are coming. Some of them are normal flu patients. Some of them may be maybe any COVID patient also. Right, Dr. Panthi, would you like to, I mean, all of you can answer this question because he is obviously doesn't have the same kind of protective gear. Scenario. Yes, a practical. Yes, Dr. Kanoria, आपने बहुत ही उपयुक्त क्वेश्चन पूछा है इस समय। अगर आप दिल्ली के बड़े अस्पतालों की बात करेंगे तो अभी सरकार ने बहुत ही तरीके से इसको सुनियोजित कर लिया गया है। हमारे यहाँ जैसे अस्पताल में गेट के पास ही ओपीडी लगा दी गई है जिसको कि फ्लू क्लिनिक कह रहे हैं। तो किसी को भी फ्लू, सोर थ्रोट, सर्दी जुकाम इस तरह की तकलीफ है तो उसको वहीं पर डील कर दिया जाता है, उसको अंदर नहीं लिया जाता है क्योंकि इसे स्प्रेड कर सकता है। बट हमारे यहाँ बहुत ही स्मॉल पीएचसी सेंटर्स हैं, सीएचसी सेंटर्स हैं, इसके अलावा प्राइवेट प्रैक्टिशनर भी हैं। तो वहाँ पर ये सारी सुविधा फ्लू क्लिनिक नहीं हो सकती है। तो वहाँ आप क्या कर सकते हैं कि जब भी आप कोई मरीज आए, आप 1 मीटर का डिस्टेंस रखने की कोशिश करें। जैसे आप इस तरफ बैठे हैं, डॉक्टर पेशेंट उधर आता है तो कम से कम टेबल में थोड़ी जगह रखें, उसको उसके पार रखें। दूसरा, एक अच्छा वेंटिलेशन विल हेल्प यू इन प्रिवेंटिंग दिस कोविड इन्फेक्शन। आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर ये टेबल है आपकी, टेबल के बाईं साइड या एक साइड से आप छोटा सा कूलर रख सकते हैं, एयर कूलर, जो कि आपको एक तरह से एक एयर वेंटिलेशन देगा। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि खिड़की या दरवाजा इस तरह से एयर पास ऑन हो और आप इस तरह से बात कर सके। तो ये भी एक इट्स ऑल इनोवेटिव आइडियाज। यू हैव टू मेक इट आउट कि हाउ टू प्रिवेंट दिस इन्फेक्शियस थिंग विच इज़ वेरी कंटेजियस to come to you, and you should use a mask, maybe N95 अगर available है, but अभी triple layer mask or a 3-ply mask is good enough. It can prevent even viral infection up to 90-95%. तो आप triple layer mask use कर सकते हैं। गवर्नमेंट ने पहले ही सारी जनता को कह दिया कि मास्क ही पहने, तो मरीजों को तो मास्क पहन के आने में या कोई कपड़े का रुमाल लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो लगा सकते हैं। और सोशल डिस्टेंसिंग इन ओपीडी शुड बी टेकन केयर ऑफ। ऐसा नहीं कि आप 20 मरीजों को अपने कमरे में घुसा लें और एग्जामिन करें। आप सभी को कहें कि क्यू में आइए, लाइन में आइए, एक गार्ड रखिए और उसको बोलिए कि एटलीस्ट 1 से 2 मीटर का डिस्टेंस रखें, एक मरीज जाए तो दूसरा आए।
मैं मानता हूं कि भारतीय ओपीडी में बहुत सारे मरीज होते हैं, लाइन लगी हुई है, बट व्हाट वी हैव सीन रिसेंटली इज आप अच्छी खासी सोशल डिस्टेंसिंग बना सकते हैं। एक एक मरीज को टाइम से देखिए। अगर आपको लगता है ये कोविड पॉजिटिव हो सकता है तो कोविड जहां सैंपलिंग होती है उधर आप रेफर कर सकते हैं, बट अपना प्रिकॉशन आपको खुद लेना होगा और मरीज को भी अपनी तरफ से थोड़ी सी हेल्प करनी होगी। तो वेंटिलेशन विल हेल्प यू, you should take care of that, and mask will always help you. Rajiv Parikh is our next caller calling in. Rajiv, ask your question, please. Yes, good afternoon, everyone. My question is, we normally, during the lockdown period, we have to take precautions, we have to go out and buy things. How long does the virus survive on different surfaces? And the second thing I wanted to know is, I also read somewhere, does anti-parasitic drugs help destroy the virus in the cells? Just wanted to check. Right, Dr. Sareen, would you like to Yeah, answer that question? Also, at the current time, the weather seems to be improving. It's getting hotter. I mean, Yeah, is it's hot today. I think it's 36 plus today in Delhi. So, I mean, how does that affect the virus too? You see, earlier in terms of the climate, well, I'll just say this, that earlier reports had suggested that maybe as the temperature increases, we may see lower of these lower numbers as far as this disease is concerned. But now that is really not found to be true. Okay. And reports globally have said that irrespective of temperature, the virus will continue to infect. So I think that is something which should be very clear, that we can't hope that with the coming of summer season things will go away. They will not. They may decrease to some extent. The second, coming to the specific question, I will say that you see, the survival of the virus will depend upon the surface. If the surface is porous, then the survival is for a shorter time. If the surface is polished, it is for a longer time. Usually they say anywhere from about 8 to 12 hours it can survive on such surfaces. However, there are certain surfaces on which the virus can survive even for 4 days. You see, it has been seen, like on glasses, they have shown that it will survive for a much longer time. On your these plastic bottles, if you see, it will survive for a longer time. So the idea behind this information is that one has to constantly clean these surfaces, and that just because you don't see another person coughing near, that doesn't mean that the environment in which you are going to purchase or buy things, that environment is safe. Just because you see, that is why we are talking of universal precautions. Our doctor friend has very rightly said that now the indication is wear a mask, so that even if you are in that environment which is containing the droplets, that particular environment will not or have a much lesser chance of infecting you. So in that situation, I will say that be safe, learn to be safe, because we don't really know wherever we are going for our shopping, our daily needs, whether that place is safe or not. So take your precautions. Absolutely. We also got another question that is coming by email and told to me, at this time people start coughing at home and sneezing and things like that, and people get nervous and they don't know what to do. Dr. Wali, what would you think about that? Yes, when this government of India put this dial tone starting from the cough, so many people got frightened when they used to dial the number. So they have removed it. So you are very right, sir. Yes. If somebody coughs, and even if I cough, talking to someone at a distance, first question he or she asks me, are you all right, doctor? I have to say yes, I am all right, but this cough is just transitory and for the moment. So cough per se does not give you a signal that you are sick. खांसी का आना इस बात का दो तक नहीं है कि आपको कोविड है, बट खांसी का बराबर आना, बुखार के साथ आना और खांसी का जो है सांस में डिफ़िकल्टी हो जाना, वो वहाँ एक लाल रेखा बन जाती है, जिसके बाद हमको सीरियसली सोचना चाहिए। और हमने कई बार बताया कि इसका जो फ्लू होता है वो बेसिकली ड्राई होता है। बहुत से लोग पूछते हैं कि नॉर्मल फ्लू और कोविड के फ्लू में हम कैसे अंतर कर सकते हैं। तो अगर ड्राइनेस है, नाक नहीं बह रही है, तब आप फिक्र करिए। लेकिन बहुत सी मेजॉरिटी पेशेंट्स को छींकें आती हैं, नाक बहती है, जिसको हम नज़ला कहते हैं, उस टाइप के सिम्टम्स हैं। तो वो बहुत उनको अच्छा है, एक रिलीफ का सिम्टम है। और
मैंने कल चेक किया आरएमएल हॉस्पिटल से, जो वहाँ पेशेंट्स एडमिटेड हैं उनको बहुत ज़्यादा हाई फीवर नहीं आ रहा है, उनको मॉडरेट फीवर आ रहा है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको 102 ही बुखार आए तब आप इसके बारे में सोचें। तो हमको हमने कल एक चीज़ निकाली अपने दिमाग से, थोड़ा सा पैरानॉइड भी होना पड़ेगा कि हाई सस्पिशन इंडेक्स रखेंगे। और फेस कवर की जो कल मिनिस्ट्री ने हिदायत दी है परसों, ये मास्क के अलावा भी हम फेस को, जैसे आपने हमने सबने तीनों ने बताया, डिस्कस कर सकते हैं। have a caller waiting for some time. Iqbal, in fact, is calling in from Lucknow, from Ludhiana, I beg your pardon. Look, Iqbal, अपना सवाल पूछिए। ऑल टीम दूरदर्शन, विराज, नमस्कार। नमस्कार। इकबाल सिंह कासबा इकबाल सिंह, ओके, मेरा सवाल ये है डॉक्टर साहब से, भाई हम बाहर से आते हैं, दूध लेने जाते हैं या राशन लेने जाते हैं, हम जाते वक्त भी अपने हाथों को सैनिटाइजर से चंगी तरह साफ करते हैं, साबुन से साफ करते हैं, आते वक्त भी। और मुझे ये बताया जाए, हमारे जूते भी मतलब होते हैं, उसका क्या उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि हमारे जूते भी पहने होते हैं ना, हम बाहर जाते हैं, अंदर आते हैं, उसका क्या बचाव रखना चाहिए, ये भी बताया जाए हमें। डॉक्टर पंक्ति, आप बहुत ही बिल्कुल ठीक चीज़ कर रहे हैं। आप दोनों हाथ सैनिटाइज करते हैं, लेकिन ऐसा सैनिटाइजर में भी आप जूते भी घर के बाहर खोल सकते हैं, और या कोई सेपरेट जगह बिल्कुल दरवाजे के कोने में, और उसके बाद सैनिटाइजर का यूज़ करें तो बेहतर होगा। मेरे ख्याल से जूते के ऊपर कुछ डायरेक्ट लेदर को छोड़ के अगर आपका रबड़ या प्लास्टिक है तो उसको आप साफ कर सकते हैं। आप अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर यूज़ कर सकते हैं, और या फिर हाइपोक्लोराइड तो आपके यहाँ मेरे ख्याल से अवेलेबल होगा, बट उसका स्प्रे कर सकते हैं आपको अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर, या और उसके बाद अपने हाथ को कर लीजिए, जूते पहनते हैं तो, या रबड़ के अगर कोई चप्पल हो तो। बाकी एक्स्ट्रा मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी कोई गाइडलाइंस है कि आप कुछ सेपरेट करें या पूरा जूता डुबो दें, ऐसे तो जरूरत नहीं पड़ेगी। Viraj is also joining us now on the phone line. Viraj had also called in at around the same time. Viraj is from Delhi. Viraj, आप अपना सवाल पूछिए। हाँ सर, नमस्कार। नमस्कार जी, मेरा सवाल ये है कि सुबह के टाइम दौड़ने जाने पे या वॉकिंग जाने पे सर कोई प्रॉब्लम है? क्योंकि सुबह टाइम तो भीड़ भाड़ नहीं होती है, कहीं खाली होता है। In fact, all the time it's lockdown. You are breaking lockdown. देखिए, ऐसा है कि अब आपने ये जो प्रश्न उठाया है, इससे ये तो जाहिर है कि आप एक्सरसाइज में बिलीव करते हैं और व्यायाम करना अच्छी चीज़ है, परंतु ये भी चीज़ दुरुस्त है कि भाई हम लोगों को जब लॉकडाउन है तो हमको पूरी एहतियात ही इस्तेमाल करनी चाहिए। आप घर में जो आपका मैक्सिमम डिस्टेंस वाला कमरा है, बरामदा है, वहाँ पे आप सैर कर सकते हैं। अगर आपने टहलना है, चक्कर ज़्यादा लगा लें। हमने तो ऐसा भी देखा है कि अगर कोई 10-15 फुट की जगह है तो उसमें 100 चक्कर काट लेते हैं, तो उतने फुट छत पे जाके भी कर सकते हैं। तो मतलब देखिए, ये कुछ चीज़ें हैं, एडवाइजेबल नहीं है कि आप बाहर जाएं सड़क पे, क्यों करके जैसे मैंने पहले भी बताया है कि ये कहना बहुत मुश्किल है कि वातावरण सेफ है या नहीं सेफ है। तो एहतियात ही इस्तेमाल करनी है, वही इसका एक्चुअल इलाज है। प्रिवेंशन इज रियली दी क्योर फॉर दिस पर्टिकुलर इलनेस, एंड उसके लिए वी हैव टू टेक ऑल प्रिकॉशंस। डू नॉट गो आउट टिल इट्स अ मस्ट। Absolutely. And Dr. Wali, going out, what does it mean? Because some people live in colonies and they presume that you can walk around in the colony itself. That is as good as staying at home, and you can do your exercise that way. Prime Minister has very clearly said in unambiguous terms, Lakshman Rekha. Lakshman Rekha is around you, not around your colony. सो स्टे एट होम का मतलब होम का जो बाउंड्री है आपका घर, उसके अंदर रहना है, बाहर नहीं जाना है। बहुत से बहाने लोगों को मिलते हैं। मैं इन 4 लाइनों में आपको स्टे एट होम का मतलब समझा देता हूँ। जिंदगी एक नेमत है, संभाल कर रखो। कब्रगाहों को सजाने की ज़रूरत क्या है, दिल के बहलाने को घर में ही जगह है काफ़ी। यूं ही गलियों में भटकने की ज़रूरत क्या है। सो दैट डेफिनेशन ऑफ होम कम्स हियर। गलियों में नहीं भटकना है, हमको आसपास भी नहीं जाना है। डॉक्टर साहब को मैंने अभी हिंट दिया था कि वॉक करनी है तो आप छत पे जा सकते हैं बस। और देखिए, ये कितना अच्छा मौका है। हमको ये कोरोना बहुत कुछ सिखा के जा रहा है, जाएगा। मैंने बिल्कुल ठीक वर्ड यूज़ किया, इसको जाना होगा,
कल का दर्पदिक के जो हमने शो दिखाया इंडिया दिवाली दिखाई है छोटी, तो वो मार्क ये जो आप बार बार एफर्ट कर रहे हैं, मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि आप पब्लिक को इन मास एजुकेट कर रहे हैं और पब्लिक के अंदर एक आपको वेव महसूस हो रही होगी घबराहट की और डिप्रेशन की, चिंता है। ये चिंता सही है, ये चिंता ही इस बीमारी से लड़ने के लिए काफ़ी है और इस चिंता का समाधान ये है कि डिस्टेंस मेंटेन किया जाए, हैंड हाइजीन मेंटेन की जाए, सबसे ऊपर इसमें हैंड हाइजीन और डिस्टेंस है। और प्राइम मिनिस्टर, आई एम रिपीटिंग इन दिस वेरी प्रोग्राम, प्राइम मिनिस्टर हैज रिपीटेडली सेड सोशल डिस्टेंसिंग, इमोशनल डिस्टेंसिंग नहीं, कीप कॉलिंग फ्रेंड्स, स्टे एट होम। I think we've run short of time, but we leave the final words also to Dr. Ghanshyam कोरोना Pangti. नमस्ते के साथ ये हाथ ना मिलाएं। Dr. Pangti, what would you like to say finally? थोड़ा सा ये दर्शकों को ये कहना चाहूँगा कि आप घर में रहिए, लॉकडाउन को फॉलो कीजिए, क्योंकि इस समय लॉकडाउन बहुत ज़रूरी है। हमने 10 दिन निकाल दिए हैं लॉकडाउन में, सिर्फ हमें 11 दिन और करने हैं और ये बीमारी हम रोक सकते हैं। हमने बहुत अच्छा, अभी तक बहुत अच्छा फॉलो किया है इसे और हमें इसको मेंटेन करना है और हम अभी बहुत अच्छे कंट्रोलेबल कंडीशन में हैं। हमें पैनिक नहीं करना है और जो भी हिदायतें दी जा रही हैं उसको फॉलो करना है। धन्यवाद आप सभी को। स्वस्थ। So I'd like to thank all our doctors for being with us, Dr. Sareen, Dr. Wali and Dr. Pangti. And their message is very clear to all of you, and it's something that we all should be proud of, you know, because if we look at the rest of the world, India has managed to be ahead of the curve. We are constantly ahead, we are preparing ourselves, and really the credit goes not only to the government and the administration and all the frontline workers, but to all of you as well, because you have maintained the lockdown and stayed at home, and we request you to continue doing that to the best of your ability. Thanks very much for being with us. Namaskar.